तो दोस्तों कैसे आप, स्वागत है एक बार फिर से आपका हिंद फिटनेस पे। तो यार अभी तक कोई अभी वीडियो बनाने का कोई मैटर नहीं था, क्योंकि यार अब थोड़ा सा मूड हट चुका है किसी दूसरी चीज़ में। तो नए प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, लेकिन एक जो मेन प्रॉब्लम थी आपकी जिसकी वजह से मुझे वीडियो बनाना पड़ रहा है। तो देखो, इस वीडियो में मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन आपको इतनी जानकारी दे दूंगा कि अगर आप ये फॉलो करोगे तो आपकी सांस फूलने की जो समस्या है वो खत्म हो जाएगी। उससे पहले अगर आपको बहुत दिक्कत हो रही सांस लेने में, बहुत ज़्यादा ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, तो मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, या यूट्यूब पे जितने लोग हैं कोई बहुत बड़े डॉक्टर नहीं है, तो आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना अगर बहुत ज़्यादा ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही हो तो। ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं वीडियो। तो मैं आपको पहले कुछ पॉइंट समझा देता हूँ, वो समझने की कोशिश करना। होता क्या है कि जब हमारी बॉडी का फैट बढ़ता है, हमारी बॉडी का वेट बढ़ता है, तो पूरा प्रेशर आता है हमारे हार्ट पे। क्या आता है? हमारे हार्ट पे प्रेशर आता है। ठीक है, हमारे हार्ट पे प्रेशर आता है तो उसको फंक्शन ज़्यादा करना पड़ता है, मतलब ज़्यादा डायफ्राम को बढ़ाना पड़ता है, जो कि हमारा एक्सपेक्ट नहीं हो पाता है ऐसे। ठीक है, तो हमें क्या करना होता है कि हमें अपनी बॉडी का फैट परसेंटेज या हमारी बॉडी का वेट परसेंटेज कम करना पड़ता है, जिससे कि ये समस्या सॉल्व हो सकती है। तो पहली बात मैं ये कहूँगा, जिनका भी वेट ज़्यादा है तो उनको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। सर आप लोग क्या करो, अपने वेट कंट्रोल, अपने आप को थोड़ा सा वेट रिड्यूस करो, डाइट पे सुधार करो, कम खाना खाओ, थोड़ा सा हेल्दी खाना खाओ। ये दिक्कतें धीरे धीरे सॉल्व होंगी, 2 दिन में सॉल्व नहीं होती हैं। ठीक है, अब जिनको फिर भी प्रॉब्लम आ रही है, मैं उनको लिए बता दूं क्या करना है। देखो, सिंपल सी 3 चीजें हैं। ठीक है, 3 चीजें हैं सिंपल सी। आपको करना क्या है, आपको वीगन डाइट फॉलो करनी है। अब वीगन डाइट क्या होती है? हम कोई भी एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट यूज नहीं करेंगे। चिकन हो गया, मटन हो गया, एग्स हो गए, मिल्क हो गया और कर्ड हो गया, दही, दूध, ये सब चीज़ें हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्या होगा? हम ये सब चीज़ें इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम मिठाई का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम एक्स्ट्रा सॉल्ट नहीं खाएंगे। हो सके तो सेंधा नमक का आप इस्तेमाल करना चालू कर दो। और ये मैं कोई बहुत उससे नहीं बोल रहा हूँ कि मैं खुद से बना के बोल रहा हूँ, मैं किताबें पढ़ता हूँ, वहाँ से जो जानकारी मिलती है वो आपको बताता हूँ। ठीक है, क्या करना है आपको? दूध, दही और चिकन, मटन, फिश, एग, ये सब चीज़ें कुछ दिन के लिए बंद कर देनी है। नमक आप चाहो तो ये नॉर्मल नमक जो है आपका वो इस्तेमाल कर सकते हो, क्वांटिटी इसकी कम रख सकते हो, या फिर सेंधा नमक का आप इस्तेमाल कर सकते हो। क्या कर सकते हो? सेंधा नमक का आप इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरी चीज़, अपनी डाइट पे कम से कम 3-4 घंटे का गैप जरूर रखो, तो ताकि खाना अच्छी तरीके से डाइजेस्ट हो जाए, तो ज़्यादा प्रेशर आपके हार्ट पे भी ना पड़े। ठीक है, तो आपको क्या करना है, खाना एकदम शॉर्ट क्वांटिटी में लेना है, और ऐसा खाना लेना है जो आसानी से डाइजेस्ट हो जाए। क्योंकि आजकल हो क्या रहा है, हम लोग कोई ज़्यादा एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, तो खाना जितना हो सके लाइट खाना लो, लेकिन हेल्दी खाना लो। ठीक है, चोकर युक्त रोटी का इस्तेमाल करना है। जो हम रोटी बनाते हैं, घर पे बनती है रोटी, उनमें चोकर का इस्तेमाल जरूर करो, वो आसानी से हमारी डाइजेस्ट हो जाती हैं। सब कुछ बेस्ड है हमारे किस पे? डाइजेशन पे। अगर आपका डाइजेशन अच्छा है, आपकी पूरी बॉडी फंक्शन अच्छे से करेगी। ठीक है, तो आपको क्या करना है, चोकर युक्त आटे का थोड़ा सा आपको इस्तेमाल करना है। दूध, दही, घी, पनीर, इन सबसे थोड़े दिन के लिए आपको दूर रहना है। अगली बात, योगा को अपनी शेड्यूल में ऐड करो। अगर आप वर्कआउट नहीं कर पा रहे हो, आप कुछ भी एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हो, योगा जरूर ऐड करो। कुछ योगा की फॉर्म है, मैंने सामने मेंशन की हुई है, आप जाके यूट्यूब पे सर्च करोगे, सारे वीडियोस मिल जाएंगे इसके ऊपर। तो आप जितने भी मैंने योगा ये मेंशन किए हैं, ये सारे योगा आपको, इनमें से कोई भी एक योगा आप करना चालू कर दो, आप अपनी हेल्थ के हिसाब से। ठीक है, तो ये योगा आप यूट्यूब पे सर्च करोगे, आसानी से आपको मिल जाएगा योगा। ठीक है, मैं लाऊंगा योगा कुछ शेड्यूल लाऊंगा, लेकिन अभी उसके लिए हमें समय लगेगा, इसलिए आप लोग जाके यहाँ से फॉलो कर सकते हो। किसी का भी वीडियो देखो, आपको सिर्फ फॉर्म समझनी है। ठीक, ये बात हो गई। अब आपको करना क्या यार, एक्टिव रहने की कोशिश करो, क्योंकि ये जो लॉकडाउन हुआ है, ठीक है, ये जो लॉकडाउन हुआ है, इसमें सबकी हालत खराब करके रखी है। ठीक है, हालत क्या खराब करके रखी है, इकोनॉमी की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि लॉकडाउन होना भी जरूरी था। ठीक है, तो 21 दिन में जो ये हम लोगों को साथ हो रहा है, क्योंकि कुछ लोगों को एंजाइटी प्रॉब्लम, डिप्रेशन, ये सब चीजें हैं, तो लोग आलस में है मौत, मतलब हर समय सोते रहते हैं, या हर समय लेटे रहेंगे, या टीवी देखेंगे, फोन चलाएंगे। तो आप अपने आप को कुछ ना कुछ एक्टिविटी में इन्वॉल्व करो, कुछ ना कुछ तो करो। आपको कुछ नहीं करना है, आप बुक्स पढ़ो, आप कुछ भी कुकिंग कर सकते हो, आप योगा ट्राई करो, वर्कआउट करो, कुछ भी करो, लेकिन आलस मत करो। ठीक है, नींद अपनी प्रॉपर लो, उसको नहीं कह रहा हूं मैं, लेकिन आलस को थोड़ा सा हटाओ, बिस्तर से थोड़ा सा उठो। ठीक है, ये करना है आपको, और बहुत जरूरी है ये करना, वरना ये नहीं किया तो ये हमारी हैबिट बन जाएगी, फिर आगे जाके हमें बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। और एक चीज और मैं आपसे कहूंगा कि जब भी ये लॉकडाउन खुलता है, मेरी एक गुजारिश है आपसे, आप जितने लोग भी मेरा वीडियो देख रहे हो, हम जो होममेड प्रोटीन बनाते हैं, अभी तो मेरे पास अवेलेबल नहीं है क्योंकि स्टॉक बनाना है, वो एक बार आप लोग जरूर बाय कर लेना, किसी भी एज के लिए हो आप। यकीन मानो
वो हेल्दी प्रोडक्ट्स है उसमें कि आपको डेली लाइफ रूटीन में आपको बहुत पंप करने वाले हैं, तो वो जरूर बाय कर लेना। बहुत जेन्युइन प्राइस पे मैंने उतारा है वो लो। ठीक है, तो अब बात करते हैं हम अपनी डाइट पे। एक जो चीज़ आपको ऐड करनी है वो क्या ऐड करनी है, 3 चीज़ें मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं। एक हो गया हमारा हरी इलायची, दूसरा हो गया हमारे तुलसी के पत्ते, और तीसरा हो गया हमारा वो क्या कहते हैं, काली मिर्च। ठीक है, काली मिर्च, तुलसी का पत्ता, हरी इलायची, इन 3 चीज़ों का आपको एक काढ़ा टाइप का जो बनता है वो बनाना है। बाकी उसमें आपको जो ऐड करना है आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारे गले को क्या करती हैं, जो कभी कभी होता है क्या यार कि सांस लेने में दिक्कत तब भी होती है जब हमारे श्वास नली जो होती है उनमें स्वेलिंग आ जाती है। ठीक है, तो ये गर्म पानी पीते रहो और ये काढ़ा बना के दिन में कम से कम 1-2 बार जरूर पियो, तो ये सारी समस्याओं से फायदा मिलेगा तुम्हें, जो सांस लेने की समस्या जिसको भी हो रही है। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कर देना। वैसे मुझे लगता नहीं कि ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा आपको ये वीडियो, तो कोई दिक्कत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी कुछ दिन के लिए हम थोड़ा सा ऑफ है, लेकिन धीरे धीरे हम ट्रैक पे आने की कोशिश करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा डिमोटिवेट हम भी हुए हैं, तो उस पर थोड़ा सा काम करना है हमें, अपने ऊपर कुछ काम करना है, क्योंकि शायद लोगों को कुछ चीज़ें नहीं पसंद आ रही, उन पर काम करना है, उन सब चीज़ों पे। तो आप लोगों से जल्दी हम कनेक्ट होंगे, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करते रहो। स्टोरीज के माध्यम से हम लोग कनेक्टेड रहेंगे, और जिनको भी पर्सनल ट्रेनिंग लेनी है वो व्हाट्सएप करके डिटेल्स और चार्जेस जान सकते हैं। फिट रहो, घर पे रहो, स्वस्थ रहो। जय हिंद।